देन हेलो गाइस, माय सेकेंड एडिटिंग वीडियो पे। तो गाइस ये वीडियो ज़रा हट के होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में मैं पोकेमॉन जर्नीज़ के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। और पिछले वीडियो आपको पसंद नहीं आई, ये मुझे पता चल चुका है आपके कमेंट से ही, और आपने एक भी पोके क्विज का आंसर नहीं दिया है। तो गाइस इस वीडियो को ज़रा सपोर्ट कीजिए क्योंकि ये है जर्नीज़ के बारे में। तो कोई नहीं, कोई देरी न करके वीडियो को चालू करेंगे। इससे पहले मैं उस इंसान से बोलना चाहता हूँ जिसने बोला एडिटिंग का बकवास है, पर मैं बोलूँ मेरी एडिटिंग मुझे अच्छी लगती है। क्योंकि मैं बाद में बोलूँगा। इस पहले इधर चलते हैं। ये मैंने दो तीन पोस्टर ढूंढ के लाए, उनमें से ये एक पोस्टर है। उसमें से ये पोस्टर देखिए गाइस, इसमें आपको रेड गोल्ड मतलब ऐश गोल्ड, रबूट और पिकाचू दिखेगा। और गाइस रबूट के पैर की तरफ फोकस कीजिए गाइस, आए ओरा पोकेमोन लुकारियो दिखेगा। मतलब ऐश का रियोलू भी इवॉल्व होने वाला है ओरा पोकेमोन लुकारियो में गाइस, ये आपको तो पता चल गया। तो फिर गाइस ओरा और पोकेमोन लुकारियो के ऊपर नीचे देखिए गाइस जोरोआ और जोरोआक दिख रहा है आपको। मतलब जोरोआ और जोरोआक का अपीयरेंस होने वाला है पोकेमोन जर्नीस में। तो गाइस ये भी फिक्स हो चुका है। और गाइस पिपलप और याम्पर को ऐश नहीं तो गो पकड़ने वाले हैं। मुझे लगता है पिपलप को ऐश पकड़ेगा और याम्पर को गो पकड़ेगा। तो ये मेरा ओपिनियन है। और फिर गाइस आगे देखते हैं हम। आगे आपको दिखेगा राइट साइड पे फोकस कीजिए, आपको दिखेगा एक, क्या उसका नाम नहीं, एब्जॉर्ब दिखेगा। सॉरी गाइस नाम गलत दे रहे हो तो। और फिर ऊपर म्याउथ दिखेगा, मतलब म्याउथ गोल्ड रेड पकड़ने वाला है, मतलब पकड़ने वाला है। और फिर गाइस आपको सबसे बेस्ट पोकेमॉन बॉन्ड इवोल्यूशन पोकेमॉन ग्रे निंजा दिखेगा गाइस। ऐश ग्रे निंजा इट्स कमिंग इन पोकेमॉन जर्नीज। चार्जर के बारे में तो बात अभी तक हुई नहीं, पर ग्रे निंजा के बारे में बहुत बात चल रही है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ ऐश ग्रे निंजा रिटर्न होने वाला है। फिर गाइस दो तीन लेजेंडरीज भी दिखाए है गाइस। देखो ऊपर गोल्ड की तरफ फोकस कीजिए, गोल्ड के ऊपर देखिए हो लुगिया और एक्वेजा दिखाया है। तो गाइस हो लुगिया और एक्वेजा का अपीयरेंस होने वाला है। लुगिया तो हो चुका है, पर एक्वेजा और ओ का अपीयरेंस होने वाला है पोकेमॉन जर्नीस में गाइस। और गाइस म्यू का भी होने वाला है गाइस, हमें म्यू भी दिखने वाला है। और गाइस देखिए अभी आलोला रीजन चालू है तो गो राउलेट पकड़ लेगा गाइस। देखिए हाथ में पोके बॉल है और राउलेट को बाहर निकल के सेल्फी खींच रहा है गो। यही है। तो इस पोस्टर में मुझे तो इतना ही बताना था। अगली पोस्टर की तरफ हम जाते हैं, चलो। तो गाइस अगली पोस्टर ये मिली मुझे कि बहुत पुरानी पोस्टर है, पर मैंने देखा ढूंढा, मुझे यही पोस्टर ज़्यादा दिखी है, तो मैं इसके बारे में बात करना चाहता हूँ। तो गाइस लियोन और रेहान हमें वापस दिखने वाले हैं पोकेमॉन जर्नीस में गाइस, क्योंकि वो वापस मिलने वाले हैं ऐश और गो से। लियोन और रेहान वापस मिलने वाले हैं ऐश और गो से, ये फिक्स हो चुका है गाइस। पोकेमॉन कंपनी ने खुद फिक्स किया है। तो इतना ही बताना था गाइस आज के वीडियो में। आज का वीडियो बहुत छोटा हो चुका है, मुझे पता चल गया है। तो गाइस आज के वीडियो में इतना ही। आपको कैसा लगा वीडियो? और मैं उस कमेंट वाले को बोलना चाहता हूँ कि गाइस मैं अभी एडिटिंग चालू कर रहा हूँ, इसलिए मुझे ज़्यादा एक्सपीरियंस आने दो, फिर आपको दिखाऊंगा। तो मैं बोलना नहीं चाहता लाइक कमेंट, पर बोलना पड़ेगा गाइस, वसूल है मेरा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक मार देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबाना, जिससे आपको रोज़ मेरे वीडियो देखने मिलेंगे। तो गाइस इस एपिसोड के लिए इतना ही। ये रहा हमारा पोके क्विज। तो पोके क्विज का आंसर दीजिए एंड पीस आउट।